सीता, मम्मी को देखो, बेटू क्या खा रही हूँ। ये नहीं खाते गुठली है, ऐसे नहीं खाते ना, चिरानी बेटी है ना हमारी। सीता मेरी बेटी है मम्मी की। कहाँ जा रही? इधर आ जाओ बेटा, उधर बिल्ली खा जाएगी आपको। आओ इधर, जल्दी आओ। आओ, मम्मी कुछ देगी आपको, आओ जल्दी से। मम्मी देखो क्या दे रही है आपको, जल्दी ले जाओ। आ जाओ बेटा, ले जाओ ले जाओ। मम्मी की बात मानती ना रानी। ले लो ले लो, अच्छे से ले लो, बैठ जाओ। क्या कर रही हैं आप? मेरी बेटी है, मेरी बच्ची है, ले जाओ ले जाओ।